कफ सिरप मामले पर एक्शन में केंद्र। आज शाम 4 बजे हेल्थ सेक्रेटरी ने बुलाई बड़ी बैठक। 18 बच्चों की मौत के बाद एक्शन। एमपी, राजस्थान, तमिलनाडु और केरल में कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप बैन। छिंदवाड़ा में दवा कंपनी के खिलाफ केस दर्ज। दवाई लिखने वाला एक डॉक्टर गिरफ्तार। चुनाव आयोग की टीम के बिहार दौरे का दूसरा दिन। सीईसी ज्ञानेश कुमार आज राज्य के चुनाव अधिकारी, मुख्य सचिव और डीजीपी समेत दूसरे वरिष्ठ अधिकारियों के साथ करेंगे बैठक। बिहार में बीजेपी आज दूसरे दिन भी करेगी उम्मीदवारों पर चर्चा। चुनावी घोषणा पत्र बनाने के लिए आज बीजेपी सुझाव अभियान की करेगी शुरुआत। सहयोगी दलों से सीट बंटवारे पर धर्मेंद्र प्रधान करेंगे बात। अक्टूबर में भी आसमानी आफत से नहीं राहत। बिहार में कई इलाकों में भारी बारिश। आज भी रेड अलर्ट। हैदराबाद में पानी बनने लगा परेशानी। दार्जिलिंग में लैंडस्लाइड से 2 लोगों की मौत। महिला क्रिकेट वर्ल्ड कप में आज भारत और पाकिस्तान का मुकाबला। कोलंबो के प्रेमदास स्टेडियम में दोपहर 3 बजे से खेला जाएगा मैच।